गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, काम्या की रसोई में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बहुत ही टेस्टी और यूनिक तरीके से मूंग दाल की रेसिपी बनाने वाले हैं जो आप सबको बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इधर हमने पीली वाली मूंग दाल ले लिया है, इसको हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है। इधर हमने गैस पे पहले ही कढ़ाई रख दिया है गर्म होने के लिए। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो गया है। तो फ्रेंड, अब हम मूंग की दाल को इस कढ़ाई में डाल देंगे और इसको हम लो फ्लेम पे इस तरीके से हम रोस्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड, ये अभी चम्मच में चिपक रहा है। जैसे जैसे ये रोस्ट होता जाएगा तो चम्मच में ये नहीं चिपकेगा। तो फ्रेंड, हमें इसे लो फ्लेम पे 3-4 मिनट के लिए भून लेना है इस तरीके से। तो देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसको अलग प्लेट में निकाल लेंगे। तो इधर हमने मूंग की दाल को अलग प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसको ठंडा होने के बाद इसे हम दरदरा पीस लेंगे। तो इधर हमने कढ़ाई रख दिया है गैस पे, फिर हम उसमें 1 कप दूध डाल देंगे। अब हम इसे मीडियम आंच पर गाढ़ा होने तक पका लेंगे। तो हमें इसे लगातार चलाते रहना है, नहीं तो नीचे पकड़ लेगा और फिर आपकी ये रेसिपी परफेक्ट तरीके से नहीं बन पाएगी। तो देख सकते हैं दूध गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। तो दूध को इतना पकाना है कि ये इस तरीके से गाढ़ा हो जाए। तो इधर हमने मूंग के दाल को भी दरदरा पीस लिया है, देख सकते हैं। अब हम इस मूंग के पीसी हुई दाल को इस दूध में ट्रांसफ़र कर लेंगे और फिर हम गैस को एकदम से लो कर देंगे और इस तरीके से हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। अगर आप गैस को फुल कर देंगे तो ये सही से नहीं बन पाएगी रेसिपी। तो इस तरीके से हमें इस तरीके से मिला लेना है। अब हम इसमें येलो फूड कलर 1 पिंच डाल देंगे और फिर हम इसमें आधी कटोरी चीनी डालेंगे और फिर हम इसे चला देंगे। तो इस तरीके से हम चीनी और कलर को अच्छे से मिला लेंगे। तो देख सकते हैं हमने चीनी और कलर को अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच घी डाल देंगे और फिर हम घी को भी इसमें अच्छे से मिला लेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही अलग तरीके से ये हमने मिठाई बना के तैयार कर रहे हैं। तो एक बार ज़रूर आप भी इस मूंग के हेल्दी मिठाई को बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। तो हमने इसको अच्छे से मिला लिया है। ये मिठाई बनने के लिए एकदम परफेक्ट है। तो इधर हमने एक बिस्किट का ट्रे ले लिया है, इसमें हमने पहले ही अच्छे से घी लगा लिया है। अब हम इसको इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप कोई भी प्लेट, थाली कुछ भी ले सकते हैं जिसमें आपको आसानी लगे। तो इस तरीके से हम इसको अच्छे से फैला देंगे। देख सकते हैं हमने इसको अच्छे से फैला दिया है। अब हम इसको 15-20 मिनट के लिए बाहर ऐसे ही छोड़ देंगे, अच्छे से सेट हो जाएगा। तो देख सकते हैं ये 15-20 मिनट बाद हम आपको दिखाते हैं, ये अच्छे से सेट हो गया है। अब हम इसको इस तरीके से पलट लेंगे। ये बहुत ही आसानी से सेट हो गया है और देखिए कितने आसानी से ये निकल जा रहा है। तो देख सकते हैं इस मिठाई में कितने अच्छे से डिजाइन बनी हुई है ऊपर की तरफ, देख सकते हैं इधर। अब हम इसके ऊपर से काजू लगा देंगे। आपके पास जो भी कुछ हो ड्राई फ्रूट वो लगा सकते हैं या फिर चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हम काजू को इस तरीके से लगा देंगे। तो देख सकते हैं हमने काजू से इसको अच्छे से सजा दिया है। अब हम इसके ऊपर से गुलाब की पंखुड़ियों को तोड़ के डाल देंगे, इससे दिखने में और भी खूबसूरत लगता है। अब हम इसको कट कर लेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड कितने आसानी से ये कट हो जा रहा है।
तो फ्रेंड, मेरे बताए गए तरीके से एक बार आप भी मूंग के दाल की ये मिठाई बना के देखिएगा। बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। बड़े बच्चे सभी को बहुत ही पसंद आएगा फ्रेंड्स। अगर आपने इसको एक बार बना लिया तो बच्चे बार बार इसी मिठाई की मांग करेंगे। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी बनके तैयार हुआ है ये मिठाई। अगर आपके बच्चे मूंग की दाल नहीं खा रहे हैं तो आप इस तरीके से बच्चों के लिए मिठाई बना के खिला सकते हैं। अब हम इसमें से एक मिठाई को तोड़ के दिखाते हैं तो देख सकते हैं कितना सॉफ्ट बनके तैयार हुआ है। एकदम से मुंह में घुल जाने वाला ये मूंग दाल की मिठाई। तो फ्रेंड, अगर आपको हमारी आज की ये मूंग दाल की मिठाई की रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा फ्रेंड। आप लोग लाइक करना भूल जाते हैं तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।